विजय कुमार हंसकर। धन्यवाद मैडम। एक विशेष मुद्दे पे आज बोलने के लिए मैं खड़ा हुआ हूँ कि आदिवासी कई समय से अलग धर्म कोड की मांग कर रहे हैं, सरना धर्म कोड की, और धर्म कोड नहीं होने की वजह से कई स्टेट्स में आदिवासियों को हिंदू धर्म में लिखा जाता है, जो कि वो है नहीं। सरना धर्म और सनातन धर्म ये दोनों अलग है, और हम लोग आदिवासी में अपने आप को जाति के रूप में आदिवासी लिखते हैं। तो कई जगह पे जाति और धर्म के नाम पे कंफ्यूजन क्रिएट कर जनगणना पे प्रभावित करने का प्रयास किया जा रहा है। मैं चाहता हूं कि जाति आधार पे आदिवासियों की जनगणना हो, और सदन के समक्ष मैं ये बोलना चाहता हूं कि कोर्ट भी इस बात को एक्सेप्ट कर चुकी है कि आदिवासी फर्स्ट इंडिविजुअल्स हैं इस देश के, और कई कानून जो आदिवासियों को बचाने के लिए कई स्टेट्स में बने हुए, जो भी 5th शेड्यूल है, 6th शेड्यूल है, पी पेसा है, CNT-SPT एक्ट है, इन सबों के साथ लगातार छेड़छाड़ हो रही है। इन्हें कमजोर करने की प्रयास की जा रही है, इन्हें बचाने की जरूरत है। और आदिवासी जो कि जिनका इतिहास इतना रिच है, और आजादी की पहली लड़ाई, अगर हम हमारे देश में ही इसे एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो बाहर के लोग कैसे जानेंगे। 1857 को पहले की आजादी की लड़ाई मानी जाती है, लेकिन 1855 सिद्धू कानू जी के हुल क्रांति, ये है आपका जाकर के आजादी की पहली लड़ाई अंग्रेजों के खिलाफ, जो कि मैं चाहता हूं मैडम सदन के माध्यम से कि आज इसे पूरे देश के हिस्ट्री की किताब में पढ़ाया जाना चाहिए, और धर्म कोड जो है कि सरना धर्म कोड को लागू किया जाए, इसकी मांग रख करके मैं अपनी बात को विराम देता हूं।